अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से हम भी ठीक हैं। वेलकम टू अनमलीज़ लाइफ चैनल। दिस इज़ माय फर्स्ट वीडियो ऑन यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये वीडियो बनाया है मैंने सर्दियों के लड्डू का। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि विंटर सीज़न शुरू हो चुका है और बच्चों के लिए खांसी ज़ुकाम निमोनिया भी। तो परेशान मत होइए, बस सुबह रोज़ खाली पेट बच्चों को एक लड्डू खिला दें। इंशाल्लाह पूरी सर्दियाँ आपको दवाई की ज़रूरत नहीं होगी। और सबसे अच्छी बात है कि बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनने वाले लड्डू हैं। इनको बनाने के लिए सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट की आवश्यकता होती है: मुनक्का, बादाम और सफ़ेद मिर्च, जिन्हें दखनी मिर्च भी कहते हैं। इन तीनों ही इंग्रेडिएंट में न्यूट्रिएंट्स का ख़जाना माना जाता है। इनमें हाई क्वांटिटी में आयरन होता है जो कि एनीमिया से बचाता है। डाइजेशन में ये हेल्प करते हैं, कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देते। तो बहुत सारे इनके बेनिफिट हैं। तो इसके लिए हमने ले लिए है मुनक्का, जिनको मैंने सीड्स से अलग कर लिया है, और फिर लिए हैं बादाम और ये दखनी मिर्च। क्वांटिटी सबसे ज़्यादा मुनक्का की होनी चाहिए, उससे कम बादाम की और सबसे कम दखनी मिर्च की। यानी अगर इनका रेशियो इस तरह से लें, अगर 6 बादाम के दाने हैं तो 6 मुनक्का के दाने हैं तो 4 बादाम और 2 दखनी मिर्च। तो सबसे पहले हम बादाम और दखनी मिर्च को जार में डालकर उनको एक पाउडर फॉर्म में बना लेंगे। रफली पाउडर बनाना है, बहुत ज़्यादा फाइन भी नहीं करना। बना लेंगे। उस स्टार्टिंग में ही हमने मुनक्का नहीं डालनी है, क्योंकि अगर हम स्टार्टिंग में मुनक्का डालेंगे तो वो अच्छे से ग्राइंड नहीं हो पाएंगे। पहले उन दोनों चीज़ों को ग्राइंड करके एक पाउडर फॉर्म में बन जाएगा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे मुनक्का, जिसको हम अगेन ग्राइंड करने के लिए करेंगे। ये देखिए मैंने डाला, ये तीनों चीज़ों की क्वांटिटी मेरी थोड़ी कम हो रही थी। मेरा जार थोड़ा बड़ा था तो वो अच्छे से ग्राइंड नहीं हो पा रहे थे, इसलिए मैंने इनमें इनकी क्वांटिटी बढ़ा ली थी। लेकिन रेशो उसी तरह से रखना है जैसे मैंने आपको बताया था। इसके बाद एक सॉफ्ट डो के जैसा हो जाएगा। जब एक सॉफ्ट डो के जैसा हो जाए, इसे 5 से 7 मिनट चलाना है मिक्सर को। तो जब ये सॉफ्ट डो के जैसा हो जाए तो इसको एक प्लेट में निकाल लेना है। प्लेट में निकाल कर छोटे छोटे गोल गोल लड्डू बनाने हैं। लड्डू इतने साइज़ में होने चाहिए जैसे कि 1 टीस्पून डो का अगर हम लड्डू बनाएंगे तो उतनी क्वांटिटी में होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा देंगे तो बच्चों के लिए ज़्यादा ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि उसमें दखनी मिर्च होती हैं जो गर्म होती हैं। तो एक लड्डू की क्वांटिटी इतनी होनी चाहिए जैसे कि 1 टीस्पून। उसके बाद हम सारे गोल गोल लड्डू बना लेंगे। इनका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, टेंगी फ्लेवर आता है, जो कि बच्चों को बहुत यम्मी लगता है। विंटर सीज़न में आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। आई प्रॉमिस आपके बच्चों को दवाई की ज़रूरत नहीं होगी। ये बच्चों की इम्यून सिस्टम को भी बहुत स्ट्रॉन्ग करते हैं। देखिए मैंने लड्डू बनाने के बाद अपनी बेटी को दिया, एक ट्राई कराया। वैसे तो मैं उसे अर्ली मॉर्निंग विदाउट ब्रेकफास्ट देती हूँ, बट अभी मैंने ट्राई कराने के लिए दिया है। वो एक और मांग रही थी, लेकिन मैंने मना कर दिया, नहीं बस एक ही काफ़ी है। उसने खा लिया। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। अपने बच्चों को, बड़ों को, कोई भी ले सकता है, घर के बुज़ुर्ग को, सबके लिए बहुत बेनिफिशियल है सर।